1.5 लीटर पुश चॉपर एक मजबूत और पायदार एबीएस प्लास्टिक से तैयार करदा मल्टीपर्पज़ किचन टूल है जो सब्जियां, फल और दीगर ग़िज़ाई अज्जा को तेज़ी से काटने और बारीक करने में मदद देता है। इसका हैंड प्रेस डिज़ाइन बिजली के बगैर आसान और मौसर इस्तेमाल फराहम करता है। आला मेयार के एबीएस प्लास्टिक से तैयार करदा है। मजबूत स्टेनलेस स्टील ब्लेड्स हैं। सब्जियों, फलों और मसाला जात के लिए मौजू है। इस्तेमाल और सफाई में आसान है। वक्त और मेहनत की बचत है।